बद्रीनाथ केदारनाथ यात्रा पर गई हैदराबाद की सुजाता गौड़ अभी तक वापस नहीं आ सकी है, लेकिन उसके साथ गए 21 में से 11 लोग सही सलामत वापस लौट आए हैं। ऐसे में लापता सुजाता के सॉफ्टवेयर इंजीनियर बेटे को अभी भी उम्मीद है कि उसकी मां जरूर वापस आएगी। अभी भी मेरे को तो उम्मीद है मेरा मम्मी आएगा बोल के। आंखों में आंसू लिए ये भरोसा है हैदराबाद में रहने वाले अजय गौड़ नाम के उस बेटे का, जिसने अपनी मां सुजाता की इच्छा को पूरा करते हुए 4 धाम की तीर्थ यात्रा पर केदारनाथ और बद्रीनाथ भेजा था। केदारनाथ में आए प्रलय के सैलाब के बाद से ही अजय को अपनी मां की कोई खोज खबर नहीं मिल रही है। अजय की मां के साथ गए 21 लोगों में से 11 लोग सही सलामत वापस लौट आए हैं, लेकिन वापस आए लोगों का कहना है कि अजय की मां सुजाता समेत बाकी 10 लोगों का साथ सैलाब के बाद छूट गया। उनकी बातें सुन अनहोनी के खौफ में अब परिवार वाले हमेशा टीवी पर नजरें गड़ाए रहते हैं कि उनके लिए कहीं से कोई अच्छी खबर आए। उनका आशा है क्या मेरा मम्मी सुरक्षित है बोल के आशा है मेरे को। दिल्ली कुछ गया कांटेक्ट सब लोगों को कांटेक्ट टोल फ्री नंबर पे उन लोगों को सबको कांटेक्ट करे। उन सब भी तो अपन का मम्मी का नाम हमारा लिस्ट को जो मिसिंग का नाम किधर भी नहीं मिल रहा। अजय का कहना है कि उनकी मां सुजाता हर रोज अपने ग्रुप के साथ की कुछ तस्वीरें अपने बेटे को भेजती थी, लेकिन आज उन्हीं तस्वीरों को देख बेटे समेत पूरे परिवार की आंखें भर आती हैं। लेकिन दिल को आज भी ये भरोसा है कि उसकी मां सही सलामत वापस जरूर लौट आएगी। केजे श्रीवत्सन, हैदराबाद, न्यूज़ 24।